हमारी फेसबुक पेज की अर्निंग से इनकम से न्यू होंडा मोटरसाइकिल। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज भी बार सारे को 2024 होने दी चाबी। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद बिलाल तो सर यूट्यूब चैनल किंग बिलाल बुजदार। उम्मीद करना सारे वीर खैर खैरियत नाल हो। वीर गुड मॉर्निंग दा टाइम है ते काई साहब क्या हाल है? खैर है, शुक्र है, सुना ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह सारे फिट फाट एंड आज ये कि को सरप्राइज वीडियो सु ते फिलहाल उन भाई तो व्यू थोड़ा दिखा रहे हूं जा मादा वो केरा व्यू है कि सारी फनी वीडियो दी शूटिंग देनी भी है वो शूटिंग लो सा खड़े आते ते सामान जो मारे का लगा पे पूरी टीम वाले फिट करने में तो लिखना था 1 2 3 गो। जी जी ये देखें अदनान भाई कैसे हो और पी के साहब क्या कर रहे हैं आप लोग? भाई सामान जोड़ो यार, सामान जोड़ो भाई शूटिंग कर रहे हैं। इधर रखें इधर फनी वीडियो तो जी और इधर देखें रमजुल्लाह क्या कर रहे हैं आप? लॉक खोल रहे हैं। अच्छा रमजुल्लाह यार लॉक खोलना पाए ते कामी साहब इन्हें भाई फिट कर रहे हो लोगार से रखते पाए उते सामान रखने ए फिट करते रहे जिम्मे ते रमजुल्लाह दरवाजा खोल खड़ा ठीक है ना। तो वीवार असा थोड़ा सेटलमेंट बनने पे फनी वीडियो चला बनने पे और उस तो बाद वाला तो को मिलते पे हैं और यार उस तो बात होगी सारा प्राइज वीरे सो सारा प्राइज तेसम बाद आखिर ते सो एंडते मेरे को लगता है कैसे गिन आया हो। हाय तो करो ये चाबी गिनो जा ठीक है वेलकम हो गया। सब सामान रखे इधर। हां वाह भी रखे हमारे पास पूरी दुकान है भी। अच्छा नई वाली दुकान है ये यार ढकना का काम है फुल यार काम ही माले को कपड़ा होना डाज पेड़ ये सारा फिट करो सामान फिट करो। आइए विवार सारा कैमरा अच्छा विवार सारा सिस्टम देखो फनी वीडियो दा ये सारा यस कर मेज वगैरह और कुछ बैकग्राउंड ऐसा तब्दील करते ऐसा लग बैक शूटिंग आओ सही। A few moments later ये देखिए यार हमारी फनी वीडियो की शूटिंग हो रही है। ये देखिए अदनान भी अब्दुल्ला भी जा रहे हैं। आपने देख लिया ये देखे शूटिंग फनी वीडियो की। आइए विदारा साहब शूटिंग फनी वीडियो दिखा रहे थे और कामी साहब देखो सामने कुर्सी नाल तो रसल बताओ दे देखो ये देखो फनी वीडियो रे बकेला 100 इंच तक वाले मजा आवे सी ते इनो दा सीन चेक करके पहले लुक बनी पे फनी वीडियो तेरी स्टेज बनी पे ओ सारी पिछो स्टेज बैकग्राउंड तेरे लुका लगी पे ओ फिलहाल हट गई है ते बाकी सामान वगैरह पा तो वो दिखा दे। ये देखो सामने इंडो जरी लुका रही हो साटाड़ी बाकी सामान सारा पहचा ये केजे के जरूरत है फनी वीडियो से एक कैंची निकराज प्लास और कैंची और ये पेचकस और ये दो मशीना ये अपने मशीन है ये आ रही ब्लेड ते कैसे हो भाईजान? ठीक हो? सुनाओ शापर वाली मशीन ये दे काम ही अपना हुलिया और तब्दील कर रहा है अपनी पहले वाली शक्ल में कर रहा है काम सर फनी देख सुना तो मजा आवे इंशाल्लाह तवज्जो करो और सरप्राइज सा आ देवना आखिर थे तो आखिर ते सरप्राइज हमेशा एंड ते फिलहाल से जाकू मेरे पे आए लॉक करने पे जाकू और पहलो जी में सामान वगैरह आई घरियां वाला चेहरे पे ते वाला दे पे वाला इंशाल्लाह तो सरप्राइज दे देने आए। A few moments later आइए भी मेरा तो कुछ कहने में सरप्राइज 1 2 3 गो। हाँ आ गया हमारी फेसबुक पेज की अर्निंग से इनकम से न्यू होंडा मोटरसाइकिल आप देख सकते हैं। वाह भी वाह कमाल कैसा खूबसूरत है और 2024 मॉडल ते तो कोई ना साउंड व्यूअर चेक करने पे और बहुत अच्छा है मतलब भाई इधर ते देख सकते ठीक मरने पे और जांच विधि में ये सरप्राइज बहुत अच्छा सरप्राइज है। इधर चार्ज अंदर करने पे दरवाजा खोल आइए भी बार पहली दफा
सारी जगह दे विच 2024 दा होंडा आ गया माशाल्लाह क्या बात है यार क्या बात है ते सोन तो मैं वाला वीआईपी कर तो चेक करा दे क्या सोच है रे तेरी वीवर सोन की में सोन ये यकीन कर वीआईपी है तू तो आप शौकी है बहु बड़ा होंडे मोटरसाइकिल 1 to 5 दे बहु बड़ा व्यूअर तो हर बंदा दे कि मेरे को 1 to 5 होवे ते साउंड आप चेक कर सो कमेंट सी दसना कि साउंड है ठीक है सर यार ये फेसबुक दी अर्निंग नाल होंडा की तो ना तेल ते YouTube पे अर्ने नाल आल्टो कार सी इमे ना कम भी सब कितना यार ते टीम में उड़े कोई रे कुछ नहीं थी कम चेक कर जी जी कुर्बान जाओ इमे होंडा बड़ा वाला इंशाल्लाह आल्टो होवे तुम्हारे इंशाल्लाह आल्टो सीवेक फॉर्च्यूनर मार साले का खोपड़ी तोड़ साले अल्लाह मतलब फॉर्च्यूनर पहले मुंडे सामने गिदे ना ते कामयाब है सब फॉर्च्यूनर किने ते जरूर गिनसो इंशाल्लाह होंडा तो आने दो हां वक्त बदलेगा इंशाल्लाह जरूर बदलेगा हां अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज वीवार सारे को 2024 होने दी चाबी चाबी आज सारे खुश हैं इडो बाय सारे नन्हे मुन्ने बाल भी जगह ते एक ने छू लेकर थोड़ी खेने पे ए देखो सामने ए देखो और ए भी देखना के लगते कामी साहब क्या हाल है के खुशी थी ये बहु दे कामी साहब आए फिर ना पी के केरी खुशी थी बहुत खुशी थी बहु ते कामी साहब देख अल्लाह पा यार कामयाबी दे इंशाल्लाह आगू तो ता कामयाबी देसी वाला ये तो पक्की असम यार चे बिल्कुल ते नन्हे मुन्ने बाल ये देखो सारे वीरे दे छू लेखना है चेक करने में A few moments later. चाट है चेक करवा चाट हाँ भाई वाह ये देख सो सही जने कमाल दी सर्दी बैठे उतो धुन चेक करो बात भी जाना बैठे थे किने प्लेट करना जितना किने हां जितना गिना अच्छा जिंदाबाद जिंदाबाद ये वीडियो देखो सामने तू ही चाट बनी बैठे हां ते ना कौन है मोहम्मद अब्दुल्ला ते तेरे ना कौन है मोहम्मद आसिफ अच्छा तू टेस्ट करवा चाट दी टेस्ट करवा निकाल के जाए वाह भाई वाह ठीक है क्या बात है यार क्या फहीम कहाँ और ठीक मूसा खैल आप से मट्टू खान कमरान भट्टी साहब ठीक है साहब तो तू टेस्ट करवा उसका चाट अपना खोल ढकना नहीं खुला क्या बात है जिंदाबाद भाई ये दिखाएं आलू का चलो दिखाएं वाह भाई वाह गुड टेस्ट है मानना पड़ेगा फीवर तो देख दो सारी गली की तरह नन्हे मुन्ने बाल बेटन सारे चाट चने बने हमार का क्या हाल है ठीक हो मुंडे को वापसी करके रोड मोड़ ला के थोड़ा सा अपनी जगह ते व्यू चेक कर गिनो सर सब्जी जियारत कर गिनो ये बार उस तो बाद धुंध यकीन करो इतनी है बस न पूछो शील थी वो व्यू चेक करो तो अल्लाह की बारिश चले वे दुआ करो ना तो धुंध कुट्टी पे सकूँ उस तो बाद दे दे पे सारा हुलिया चेंज है हुलिया चेंज इस गल में कि माल लगा पैने पे घा हूँ तकरीबन 1.5 का टाइम ठीक है 1.5 किलो 2 का टाइम तो सुन घा का पैने पे ॾींदो मूलियां रही मैं वीरो चेक करा के ना ये सुन दे पे ये मूलियां सरे रजा पन और मूलियां खाने पे अपने हाथ जा रजा हैं देसी मूलियां वे खाने पे और वीवरे को कमाऊँ इतने वीवर दे पे सारी जगह सब मूलियां खवा सकते हैं यार फिर से आ गए रे बाबा इधर जहर खाने का पैसा नहीं है तू जा रे चलो ताबेदार इंशाल्लाह एक गाल है ते बाकी बस जरा आवाज और कमाल मुफ्त थी गया सारी संगत जान धुंध हालात से देख दियो सन 2024 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਵਾ ਸੂਰਜ ਨਿਕਤੇ ਪਤਾ ਨਿਕਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ A few moments later. इधर जो मगरिब की नमाज और पढ़ी से उस तो बाद धुंध आज थोड़ी थोड़ी अमन लगी है तो मैं बैग के अपना लिखाना पिया और नज़र तो ना थोड़ी थोड़ी में तो लिखाना पिया और तो हाथ के जरिए लिखा सन कि में धुंध है ये दे पे सुना ये सामने देख सो परते सारा भी मैं जा चढ़ना सामने दी कोठी नज़र नहीं आनी पई और ये सारा धुंध भी धुंध है वेंदे पे दुकान ते वेंदी जा तू बिजली की ये लगी माए के चारे में चाहिए यहाँ तकरीबन 30% बैटरी वधी सी बिजली
बैठा होता है घंटा डेढ़ घंटा नहीं खड़ी है। आइए अभी बार पीछे लोग चेक करो कितना है कम हीरी लुकर कर वीवर्स दुकान तक पहुंच चुके हैं और रहमतुल्लाह बारोला बल्ब बांधे बलिया खड़े बांधे तो पहले बारोला बल्ला बांधो कम हिसाब 1 2 3 गो ऑन दे एक साथ बल्ब बलिया खड़े पकी गल ये बार बारोला बल्ब गए बाल और रसा दुकान पे मौजूद हैं तो आज जब इलाके में लगे था अच्छा लगा लोग अच्छा लगे सच लगे जरूर सब्सक्राइब कर दो पेज को फॉलो कर दो नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कर सो शुक्रिया वस्सलाम कम साहब बाय ओके